الرحمن الرحيم مالك يوم الدين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تختصوا ليلة الجمعة بقيام من بين الليالي ولا تخصوا يوم الجمعة بالصيام من بين الأيام إلا أن يكون في صوم يصوم أحدكم رواه مسلم معزز سامعين الكرام آج میں آپ لوگوں کے سامنے جو موضوع لے کر حاضر ہوا ہوں وہ ہے ماہ شعبان کے فضائل اور اس کی بدعات اللہ رب العالمین سورہ زاریات آیت نمبر 56 میں ارشاد فرماتا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ کہ ہم نے جن و انس کو محض اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا لیکن عبادت کے لیے زندگی کا کوئی خاص زمانہ سال کا کوئی خاص مہینہ یا ہفتے کا کوئی خاص دن یا رات متعین نہیں کیا کہ صرف اسی میں اللہ رب العالمین کی عبادت کی جائے اور باقی پورا سال اللہ رب العالمین کی عبادت سے غافل رہے کیونکہ انسان کی تخلیق کا اصل مقصد یہ ہے کہ وہ اللہ رب العالمین کی عبادت کرتا رہے سن بلوغ سے لے کر آخری دم تک جب تک جسم میں روح باقی ہے جب تک سانس چل رہی ہے جب تک ہمارا دل حرکت کر رہا ہے اس وقت تک اللہ رب العالمین کی بات کرنی ہے اللہ رب العالمین سورۃ الحجر آیت نمبر 98 اور 99 میں ارشاد فرماتا ہے فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُن مِّنَ السَّاجِدِينَ وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ کہ آپ اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح بیان کرتے رہیں اور سجدہ کرنے والوں میں شامل رہیں وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ اور اپنے رب کی عبادت کرتے رہیں یہاں تک کہ آپ کو موت آ جائے درحقیقت کامیاب انسان بھی وہ ہے جو عبادت ہی کو اپنی زندگی کا مقصد تصور کرے ورنہ وہ انسان جو اللہ رب العالمین کی عبادت سے غافل رہتا ہے اللہ رب العالمین کی عبادت سے دور رہتا ہے دنیا کی ہر آسائش کو اپنے لیے اور اپنے بال بچوں کے لیے اکٹھا کرنا اپنی زندگی کا مقصد سمجھتا ہے وہ انسان کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا اس وقت مسلمانوں کی اکثریت عبادات سے دور ہے اللہ رب العالمین کی عبادت سے غافل ہے نماز روزہ زکات سب کچھ کو بالائے طاق رکھے ہوئے ہیں اس پر ستم یہ کہ بعض لوگوں نے ان کے ذہن و دماغ میں بات بٹھا دی ہے کہ سال میں دو تین رات شب بیداری کر لی جائے یا دو چار روزے رکھ لیے جائیں یہی انسان کی کامیابی کے لیے کافی ہے یہی انسان کی دنیاوی و اخروی فلاح کے لیے کافی ہے حالانکہ حقیقت ایسی نہیں ہے اگر آپ حقیقت جاننا چاہیں گے تو آپ کو معلوم چلے گا مسلم کی روایت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا تختصوا ليلة الجمعة بقيام من بين الليل ولا تخصوا يوم الجمعة بصيام من بين الأيام إلا أن يكون في صوم يصوم أحدكم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ راتوں میں سے جمعہ کی رات کو عبادت کے لیے اور دنوں میں سے جمعہ کے دن کو روزہ کے لیے خاص نہ کرو ہاں اگر ان دنوں میں جمعہ کا دن آ جائے اور تم میں سے کوئی انسان روزہ رکھنے کا عادی ہو وہ روزہ رکھ سکتا ہے اس کے لیے کوئی حرج نہیں لہذا اگر کسی ایک رات کو عبادت کے لیے خاص کرنا درست ہوتا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کی رات کو اس کے لیے خاص کرنے کی اجازت دے دیتے کیونکہ ہفتہ بھر کے ایام میں سب سے افضل دن جمعہ کا دن ہے لیکن
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इससे मना करना इस बात की वाज़ह दलील है कि साल भर में एक या दो रात इबादत के लिए खास कर लिया जाए और पूरा साल अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत से गाफिल हो जाए, ये कतअन दुरुस्त और जायज नहीं है। मुग़ीरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना लंबा क़याम क्या करते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पांव सूज जाते थे, आपके पांव मुबारक में वरक आ जाता था। आपसे कहा गया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपकी अगली और पिछली तमाम खताओं को माफ़ कर दिया है, फिर आप इतनी मेहनत क्यों करते हैं, इतना लंबा क़याम क्यों करते हैं? मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब क्या दिया, अफला अकूनु अब्दन शकूरा, क्या मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्रगुजार बंदा ना बन जाऊं? ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हमेशा का मामूल था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हमेशा का मामूल था। ऐसा नहीं कि साल में एक या दो रात ऐसे करते या महीने में दो एक रात करते, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी जिंदगी को, पूरी जिंदगी में इस अमल को अंजाम देते कि आपके पैर में वरम आ जाता, सूजन आ जाता। मेरे दोस्तों, जरा आप गौर करो, क्या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेहतर तरीका कोई और हो सकता है? नहीं हो सकता। सबसे बेहतरीन तरीका मेरे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका है। जाबिर बिन अब्दुल्लाह रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने खुतबे जुमा में इरशाद फरमाया करते थे, अम्मा बाद, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة। सबसे बेहतरीन बात अल्लाह रब्बुल आलमीन की किताब है और सबसे बेहतरीन तरीका नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका है, और सबसे बुरा काम वो है जो दीन में नया इजाद किया जाए और हर बिदात को बुराई। इस हदीस से भी ये बात मालूम होती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरह अमल किया और अपनी उम्मत को जिस तरह अमल करने का हुक्म दिया, अगर हम उसी तरीके पर चलेंगे तो हमारे लिए निजात और फलाह है, वरना फिर हमारे लिए खसारा ही खसारा है। मोहतरम दोस्तों, माह शाबान के रोज़ों के फजाइल क्या है? माह शाबान में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के अलावा बाकी तमाम महीनों के बनिस्बत कसरत के साथ रोज़ा रखा करते थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे कि ये वो महीना है जिसमें नेक आमाल अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ उठाए जाते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास ले जाया जाता है, और मुझे बात पसंद है कि जब मेरा आमाल अल्लाह रब्बुल आलमीन के बारगाह में पेश किया जाए तो मैं रोज़ा सकूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस महीने में जिस इबादत का सबसे ज्यादा एहतमाम किया वो रोज़ा है। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसका एहतमाम पूरे महीने में करते थे, किसी एक दिन के साथ इसको खास नहीं कर दिया कि हम सिर्फ एक ही दिन इबादत रोजा रखें और बाकी पूरा महीना ना रखें, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरा महीना यानी शाबान के पूरे महीने में कसरत के साथ रोजा रखा। बयान करती हैं, कान अहब الشهور الى رسول الله صلى الله عليه وسلم ان يصومه شعبان ثم يصله برمضان, कि रोजों के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे महबूब महीना शाबान का महीना था, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान के रोजे रखते। और अम्मा आयशा رضی اللہ تعالی عنہ बयान करती हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शाबान के महीने से ज्यादा किसी और महीने में इतनी कसरत के साथ रोजा रखते हुए नहीं देखा।
जिस तरह आप शाबान के महीने में रोजा रखते थे उतनी कसरत के साथ किसी और महीने में रोजा नहीं रखते थे। जबकि उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बयान करती हैं कि मा रअयतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यसूम शहरैन मुततबिअइन इल्ला शाबान व रमज़ान, कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दो महीने मुसलसल रोजा रखते हुए नहीं देखा सिवाय शाबान और रमजान के। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ शाबान और रमजान में मुसलसल रोजा रखा करते थे। लिहाजा हमें भी इस महीने में रोजों का एहतमाम करना चाहिए। माह शाबान के रोजों के फजाइल जानने के बाद अब जहन में एक सवाल पैदा होता है कि 15वीं शाबान की जो रात आती है उसकी फजीलत क्या है। दरअसल जिन दो चार रातों की फजीलत अहादीस में मिलती है और उनमें सही गलत की तमीज नहीं की जाती, उनमें से एक शाबान की 15वीं रात की है जिसे शब बारात के नाम से जाना जाता है। इस रात के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद सही सनद के साथ मरवी है يطلع الله تبارك وتعالى الى خلقه ليله النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه الا لمشرك او مشاق کہ اللہ تعالی شعبان کی 15ویں رات کو اپنی پوری مخلوق کی طرف بنظر رحمت دیکھتا ہے اور پھر مشرق اور کینہ پرور کے علاوہ تمام لوگوں کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ شب برات کے متعلق इस हदीस के अलावा जितनी हदीसें आती हैं वो सब मौज़ूआत में शुमार होती हैं। उनमें से एक मौज़ू रिवायत ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया शाबान शहरी व रमज़ान शहरुल्लाह, कि शाबान मेरा महीना है और रमज़ान अल्लाह रब्बुल आलमीन। ये मौजू और मनगढ़ंत रिवायत है, इसका को कहीं भी कोई सुराग नहीं मिलता। इसी तरह से एक दूसरी रिवायत बयान की जाती है कि एक दफ़ा अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा अपने हुजरे में रहती हैं, लेटी रहती हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात में चुपके से रूम से निकल जाती हैं। अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे पीछे जाती हैं तो क्या देखती हैं कि आप बकी में मौजूद हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब मालूम चलता है तो अम्मा आयशा से पूछते हैं, क्या तुम्हें इस बात का खदशा था कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे साथ नाइंसाफ़ी करेंगे। अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने कहा कि मुझे ये शक हुआ कि आप कहीं अपनी किसी दूसरी बीवी के पास तो नहीं चले गए हैं। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अल्लाह तबारक व तआला ينزل ليلة النصف من شعبان الى سماء الدنيا فيغفر لاكثر من شعر غنم قلبي, कि बेशक अल्लाह रब्बुल आलमीन शाबान की 15वीं रात को आसमान दुनिया पर आता है फिर उतने लोगों की मगफरत फरमाता है जितना कि बनू कल्ब की बकरियों के बाल। इस रिवायत को इमाम तिर्मिज़ी रहमहुल्लाह ने जिक्र करने के बाद खुद ज़ुअफ़ होने की तरफ इशारा किया है और ख़ुद उन्होंने इमाम बुखारी रहमहुल्लाह की तरफ नकल करते हुए कहा कि वो इसे ज़ईफ़ कहते थे। लेकिन वाज़ह रहे कि क़िस्से आयशा जो है जो मुस्लिम वगैरह की सही सनद में मनकूल है वो ये है कि एक दफ़ा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवी अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के साथ हुजरे में मौजूद थे। आपने अपनी चादर बिछाई और अपने चप्पल को अपने जूते को अपने सर के पास रखा और लेट गए। अम्मा आयशा कहती हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये मालूम हुआ कि मैं सो गई हूँ, आप चुपके से उठे और दरवाजे से बाहर चले गए। फिर मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे पीछे आई तो मैं क्या देखती हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकी हरकत में मौजूद हैं, आप वहाँ पर खड़े हैं। इतनी देर में मैंने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दफ़ा अपने हाथ को ऊपर उठाया और फिर नीचे कर लिया। ये हदीस जो है सही सनद के साथ मरवी है,
लेकिन इस हदीस को शाबान के साथ मुंसलिक कर देना कतान दुरुस्त नहीं है, क्योंकि ये जो वाक़ा पेश आया था वो शाबान का महीना नहीं था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर व बेशतर रात में बकीय गर्क जाते थे, कब्रिस्तान जाते और मुर्दों के लिए दुआएं करते थे। अब इस रिवायत को शाबान के साथ खास कर देना कतान जायज़ और दुरुस्त नहीं है। इसी तरह से एक और ज़ईफ़ रिवायत बयान की जाती है, जब शाबान की 15वीं रात आती है तो तुम इसमें क़याम क्या करो और अगले रोज़ का रोज़ा रखा करो, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ग़ुरूबे शम्स के बाद ही आसमान दुनिया पर आ जाता है और निदा लगाता है कि कौन है जो मुझसे मांगे और मुँह से पूरा कर दूँ और उसके गुनाहों को माफ़ कर दूँ। ये हदीस बिल्कुल गलत है, ये मन घड़त रिवायत है। हाँ, इसके बरक्स एक दूसरी रिवायत आती है जो सही सनद के साथ मरवी है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हर रात को आसमान दुनिया पर आता है, जब रात का तिहाई हिस्सा गुजर जाता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन आसमान दुनिया पर आता है और कहता है कौन है जो मुझसे मांगे, मैं उसके गुनाहों को माफ़ कर दूँ और उसे अता करूँ। ये इस हदीस को शाबान के साथ मुंसलिक कर देना, मिला देना दुरुस्त और जायज़ नहीं है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन सिर्फ शाबान की 15वीं रात को ही नहीं बल्कि साल भर की रातों में जब एक तिहाई हिस्सा गुजर जाता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन आसमान दुनिया पर आता है और कहता है कौन है जो मुझसे मांगे, मैं उसकी पुकार को सुनूं। अब सवाल ये पैदा होता है कि जो हदीस पहले जिक्र की गई है शाबान की फजीलत के सिलसिले में कि अल्लाह रब्बुल आलमीन 15वें शाबान की रात को अपनी पूरी मखलूक की तरफ बनजर रहमत देखता है और सिवाय मुशरिक और कीना परवर के तमाम लोगों के गुनाहों को माफ़ कर देता है, उसका क्या? अगर आप ज़रा गौर करें तो इस हदीस में बात वाज़ह तौर पर मौजूद है कि तमाम मखलूक की तरफ बनजर रहमत देखता है सिवाय कीना परवर और मुशरिक। ले इस हदीस में कहीं ये नहीं कहा गया है कि जो शाबान की रात को शब्बेदारी करेगा, शाबान की रात इबादत करेगा, शाबान की रात को जिक्र अस्कार करेगा, सिर्फ उसी के ऊपर अल्लाह रब्बुल आलमीन रहमत नज़र रखेगा, उसी के गुनाहों को माफ़ करेगा, ऐसा कोई जिक्र इस हदीस में नहीं किया गया। अब अगर हम ये कहें कि शाबान की रात में जो बेदार रहेगा, जो इबादत करेगा, सिर्फ उसी को अल्लाह रब्बुल आलमीन माफ़ करेगा, ये कतान दुरुस्त नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये मजमूई तौर पर बयान किया है कि हर उस इंसान को माफ़ कर देगा जो शिर्क और कीना से पाक होगा, यानी शिर्क नहीं करता होगा और अपने दिल में किसी के लिए कीना ना रखता होगा। अब कोई इंसान सोया हुआ है वो भी इस रात के जो फजीलत उसका मुस्तहिक होता है, किसी भी हदीस को जो आम तौर पर बयान की गई है किसी एक दिन से किसी एक महीने से खास कर देना कहाँ से दुरुस्त हो सकता है? हम इसमें मिलावट करते हैं, इसी को बिदात कहा जाता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया आम तौर पर और हम इसे खास कर दे रहे हैं, हमारा यह खास करना बिदात है। कोई आदमी अगर ये सवाल करे कि आपने खुद फजीलत बयान की है तो हम 15वीं शाबान को क्यों ना इबादत करें, तो मेरा जवाब फिर वही होगा कि हमारे लिए उस्वा आइडियल और नमूना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 15वीं शाबान को ख़ास तौर से कोई इबादत नहीं की है, कोई भी इबादत ख़ास करके सिर्फ 15वीं शाबान को नहीं की। हाँ, मुमकिन है 15वीं शाबान भी आई हो जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरे शाबान के महीने में दिन और रात दोनों में इबादत का एहतमाम करते थे, यानी दिन में रोज़ा रखते थे और रात में क़याम करते थे, तो 15वीं शाबान भी आई हो, लेकिन ये कहना कि सिर्फ 15वीं शाबान ही को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत का एहतमाम करते थे, ये कतान दुरुस्त नहीं है। क्योंकि हाफिज़ इब्ने रजब कहते हैं क़याम लैलतिन निस्फी लम यथबुत फी शैउन अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वला अन असहाबी, शाबान की 15वीं रात के क़याम की फजीलत में ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई हदीस साबित है और ना ही असहाबे किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन से। लिहाजा
शाबान की जो फजीलत है वो अपने जगह बरकरार है, लेकिन शाबान के महीने में एक दिन का रोज़ा और एक रात को शब्बेदारी करने के लिए ख़ास कर देना यह कतान दुरुस्त और जायज़ नहीं है। ये बिदात है, ये बहुत बड़ी बिदात है जो आज हमारे माशरे में बहुत ही तेज़ी के साथ फैल चुकी है। अल्लाह रब्बुल आलमीन सदा के बारे हम तमाम लोगों को इस खुराफात से दूर रखे और शाबान के महीने में कसरत से इबादत करने की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन। वा आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।